ये बिटाली का प्रेशर वॉशर है, BT 2100 HPW प्रो लाइन, 2800 वाट का आएगा, 14 LPM, 180 बार का है। ठीक है, इसके साथ में 4 नोजल वगैरह सारा आता है। ठीक है, देखो ये पूरा एसेसरीज ये कंप्लीट टेस्टिंग करके हमने इनकी गाड़ी में रखा है। ये अपने भाई आए, कहाँ से आ रहे हो सर जी? सूरत तापी सोनगढ़। सूरत तापी सोनगढ़। सूरत तापी सोनगढ़ से है, गुजरात से। इनको दिया है, ये अपना रील्स देख के आए हैं पूरा। इनकी हमने चालू भी करके वीडियो भी बनाया है। ठीक है, कंप्लीट इनकी गाड़ी में पैक करके रख दिया हमने। ठीक है, ये गुजरात मशीनरी एंड पंप, गुजरात, अहमदाबाद।